हाँ जी, आज अपने पास ये न्यू मॉडल वैगनार गाड़ी आई है क्लच प्लेट और सस्पेंशन के लिए। तो हमने इसका ये पूरा क्लच प्लेट और ये सस्पेंशन का खोल लिया सारा। ये देख सकते हैं, स्टीयरिंग हम इसका रिप्लेस करेंगे क्योंकि स्टीयरिंग के अंदर ये जंग लग गई थी, बहुत ज़्यादा पानी भी निकला और इसके अंदर से गल गया, जिसके कारण ये बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था। ये देख सकते हो, पानी ये छिट्टे अभी भी निकल रहे हैं, देखो कितना ज़्यादा गला हुआ था। और ये क्लच प्लेट भी इसकी ख़राब हो गई थी क्योंकि इसके गियर फंसते थे और क्लच भी बहुत ज़्यादा हार्ड था। कंडीशन ऐसी हो गई थी कि इसका ये क्लच प्लेट जो है ये टूटने वाली थी, देख सकते हो घिस गए थे ये। और साथ ही हम इसका ये क्लच बैरिंग भी रिप्लेस कर रहे हैं, देख सकते हो ये क्लच बैरिंग, ये भी क्लच प्लेट के साथ चेंज करना चाहिए। ये हमने फ्राई व्हील भी खोला हुआ है इसका, ये फ्राई व्हील का बैरिंग भी हम रिप्लेस कर